अभी लिखा पढ़ी हो रही है। तो अभी यहाँ से इनको कहाँ कोर्ट पेश किया जाएगा कि पहले हॉस्पिटल ले जाएंगे? सर कितनी देर तक रखा जाएगा? अभी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है वो तो। हाँ तो सर परासिया कोर्ट में पेश करेंगे अभी? हाँ करेंगे। परासिया कोर्ट में सर कि और किसी कोर्ट में? परासिया कोर्ट में। परासिया कोर्ट में तो आशीर्वाद अभी लिखा पढ़ी हो रही है। तो अभी यहाँ से इनको कहाँ कोर्ट पेश किया जाएगा कि पहले हॉस्पिटल ले जाएंगे? सर कितनी देर तक रखा जाएगा? अभी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है वो तो। हाँ तो सर परासिया कोर्ट में पेश करेंगे अभी? हाँ करेंगे। परासिया कोर्ट में सर कि और किसी कोर्ट में? परासिया कोर्ट में। परासिया कोर्ट में तो आशीर्वाद